अगर क्या होगा बारिश के पानी को इकट्ठा करके और उसको लैब में टेस्ट करके उसमें क्या निकलेगा, इसी जानने के लिए इस लड़की ने इस जार में बारिश का पानी इकट्ठा करके लैब में लेके आए और इसकी छोटी छोटी बूंदों को लेकर गिलास पे डाला और अपनी स्कोप मतलब टेलीस्कोप की से देखने लगी और उसमें जो दिखा आप जानकर शौक हो जाओगे। लेकिन इस प्यारे से पप्पी के लिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इसका पार्ट 2 देखने के लिए हमारे चैनल को जाके